Okay, now we are going to start this exercise 6.1. Look at this question number 1. In figure 6.13, line AB and CD intersect at O. If AOC BOE is given 70 and BOD is given 40, we need to find out the BOE and reflex of COE. So let us understand it with the help of the figure. Let me mark this given angle in the figure. BOD given hai hame, BOD. कहां पे है बीओडी इज दिस दिस एंगल इज बीओडी एंड दिस एंगल इज गिवन 40 डिग्री राइट एंड एओसी और बीओई का सम एओसी कहां पे है एओसी यहां पे है राइट और बीओई यहां पे है दिस एंगल इज बीओई इन दोनों का सम है 70 अब हमें फाइंड करना है एंगल बीओई राइट नाउ इफ यू लुक एट दिस व्हाट इज एंगल एओसी Why AOC is equal to BOD? AOC BOD के equal क्यों होगा? VOA vertically opposite angle. Yes, absolutely right. It's equal to 40. It's vertical opposite angle. So this is the first thing. AOC is equal to 40. तो हमने क्या find किया यहाँ से? AOC भी 40 degree होगा vertical opposite, right? Now. अच्छा ये आम निश्चित AOC plus Sivan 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 Sharma keep your mic mute okay so now the next thing is AOC plus BOE is given in the question is 70 ठीक है ये 70 given है तो AOC कितना find out कर लिया हमने 40 तो यहाँ पे 40 रख लीजिए 40 plus BOE is equal to 70. So then angle BOE comes out to be 70 minus 40. It comes out to be 30 degree. Right? So अब हमें एक BOE angle find करना था जो हम लोगों ने find कर लिया है. Then this angle BOE is 30 degree. Right? So this is the answer in this case. And there is one more thing we need to find. We need to find out the second thing is reflex of COE. So what is COE? हमें पहले COE find करना पड़ेगा. Now, let us find COE and its reflex. Sir, COE will be 180 minus 40 minus 30. Yes, absolutely right. If it is 30, तो ये हमें COE find करना है. तो this, the sum of this COE, this 40 and this 30 is equal to 180 degree. So, Angle 40 plus 30 plus COE is equal to 180 degree. Why? The reason is straight line. Straight line pe sum 180 aata hai. Right? Isko aise bhi samajh sakte hain. Ye 40, this 30 and this angle COE. Ye straight line kisse ban rahe hain? COD straight line se angle form ho rahe hain. Right? Now from here find COE. So COE kitna aayega? COE is equal to 180 minus 30 plus 40, 70. It comes out to be 110. Right? So COE is equal to 110. But we need to find out the reflex of COE. Hame iska reflex find karna hai. So reflex humne bataya aapko ki reflex kaise find karte hain. Reflex is equal to अगर आपको किसी एंगल का रिफ्लेक्स फाइंड करना है रिफ्लेक्स ऑफ एंगल सीओई सो व्हाट यू हैव टू सब्ट्रैक्ट दैट एंगल फ्रॉम 360 में से उस एंगल को सब्ट्रैक्ट कर देना है राइट तो देन यू विल गेट द रिफ्लेक्स तो 360 माइनस 110 कम्स आउट टू बी 05 तो द रिफ्लेक्स इज 250 डिग्री आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू नाउ लुक एट दिस क्वेश्चन नंबर 2 In the figure given, line XM, XY and MN intersect at O, okay. If POY is 90 and AB ratio is 2 by 3. So, A upon B ka ratio 2 by 3 de rakha and find the value of C. Aur C ki value hume find karni hai. To sabse pehle let kar lete hain A ko. Agar ratio ki form mein given hai, to 2x let kar lete hain and B ko let kar lete hain 3x. Theek hai? So, if it is given in the ratio, so we have to suppose like this. Maybe यहाँ पे 2 by 3 की 20 by 30 हो कोई नंबर कैंसिल आउट हो गया ऊपर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा हो तो इसलिए हम लोग x एक कोफिशियंट ले लिया मैंने
एक्स वेरिएबल एक ले लिया, तो ए हमारे पास आ गया 2x, बी हमारे पास है 3x, और 2x plus x is equal to 90. ओके, सो एंड इट्स गिवन 90, POY इज गिवन 90. ओके, सो देन गुड. तो यहाँ पे कंडीशन बन रही है, दिखा सकते हैं a plus b is given 90. Why it's 90? I will show it to you just after this question. Just wait. क्वेश्चन के बीच में आप बोल रहे हैं कि स्क्रीन पीछे दिखा दीजिए. इस क्वेश्चन को समझिए आप, पहले बोल देते हैं a plus b is 90. a plus b is 90. Why? Because वो 90 इधर POY 90 बन रहा है, because angle POX is equal to 90. Why? Because POX and POY is equal to straight line. So यहां से देखिए आप, a कितना है 2x, b कितना है 3x equal to 90. So हम लोग बोल सकते हैं 5x is equal to 90 and x is equal to 90 upon 5. It comes out to be 18. अगर x 18 आ गया आपके पास, तो what is the value of a? 2 into 18, 18 to जा 36. What is the value of b? 3 into 18, 54. अब आपको c एंगल चाहिए, एंगल c आपको चाहिए, ठीक है. अगर आप देखेंगे तो b प्लस सी का सम फिगर में क्या दिखाई दे रहा है आपको, व्हाट इज द सम ऑफ b प्लस सी? सर 90. 90 नो, इट्स 180, सॉरी 180 स्ट्रेट लाइन. तो b और c वन स्ट्रेट लाइन यहां पे फॉर्म हो रहा है, b प्लस सी इज स्ट्रेट लाइन. सो b हमने फाइंड आउट कर लिया है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ b इज 54 प्लस c इज इक्वल टू 180 डिग्री. यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन इन अ सेवरल वे. सो जैसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ वैसे ही सॉल्व करने की जरूरत नहीं है. आप किसी को भी 180 प्रॉपर्टी अप्लाई करके यू कैन सॉल्व इट इन अ डिफरेंट वे आल्सो. सो दिस इज नॉट अ पर्टिकुलर स्पेसिफिक पैटर्न टू सॉल्व दिस. तो 180 माइनस 54 इज 6 एंड 8 7 माइनस 5 इज 2 126 इज द आंसर. सो नाउ लुक एट दिस क्वेश्चन नंबर 3 हियर. इन दिस इन द फिगर 6 पॉइंट द फिगर इज गिवन, एंगल PQR इज इक्वल टू PRQ. सो वन थिंग इज गिवन PQR. This angle is PQR. Suppose this is X is equal to PRQ. So this is also X. So let me write the given data first. What is given in the question is PQR is equal to PRQ. Suppose it is equal to X. Prove that. What we need to prove in this question is to prove angle PQS is equal to angle PRT. So where is PQS? PQS, this angle is PQS, it's here, and PRT is this one, right? Now, how to prove it? Look at this, the angle PQR plus angle PQS. What is this? Is equal to? And 180 degree. Yes, it's equal to 180. Why? Linear pair. Yes, it's linear pair. And similarly, angle PRQ plus PRT is equal to? 180. Why? Same linear pair. Yes, again linear pair. Now, if you look at these two angles here, these two equations here, this is equation 1, this is equation 2. Look at this right side. Right side is same. Agar right side same hai dono equations ki, toh unki left side bhi same hogi. If two things are equal to the same thing, two things, if the two left hand side are equal to the same thing, means 180 degree. If these two things are equal to the same thing, then that two things are also equal according to Euclid. So, from equation 1 and 2, we have obtained angle PQR plus angle PQS is equal to angle PRQ plus PRT. Right? Now, we know that this PQR and this PRQ are equal. Suppose it is X. I suppose it as X. So, it is PQS and it's PRT. So, अगर इस x को उधर शिफ्ट करेंगे तो ये माइनस x हो जाएगा. सो दिस x कैंसल दिस x.
So what is remaining? PQS is equal to PRT. So that is what we need to prove. So simply we have used the property of the linear pair here and simply cut the equal angles from both the sides and then we have proved it. I hope this question is clear to you. Now look at this question number 4. In this question 4, it is given that in figure 6.16, if x plus y is equal to w plus z, then prove that AOB is a line. So let me write the given data first. What is given in the question is x plus y is equal to w plus z. And what we need to prove? We need to prove AOB is a straight line. तो अगर स्ट्रेट लाइन हमें प्रूव करना है तो इसका मतलब ये है AOB अगर स्ट्रेट लाइन है AOB तो इट मींस दिस x या हम लोग ये प्रूव कर दें दिस x एंड दिस y दीज एंगल्स आर 180 डिग्री. अगर हम लोग ये प्रूव कर दें x प्लस y इज इक्वल टू 180 डिग्री तो इसका मतलब हो जाएगा दिस इज अ लाइन, राइट? क्योंकि लाइन के जो एंगल होता है दैट सम इज दैट एंगल इज स्ट्रेट लाइन मेक एन एंगल 180 डिग्री. So, अगर x प्लस y ये लीनियर पेयर होगा 180 डिग्री बनाएगा तो लीनियर पेयर की क्या होती है, लीनियर पेयर की नॉन कॉमन आर्म्स मेक एंगल 180 डिग्री एंड दैट इज अ स्ट्रेट लाइन. दिस थिंग वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन डिटेल. सो बेसिकली AOB को एक लाइन प्रूव करने के लिए हमें क्या प्रूव करना है, इसमें x प्लस y को 180 या w प्लस z को 180 प्रूव कर सकते हैं. नाउ लेट अस प्रूव इट. अगर आप प्रूफ देखें, अगर मैं यहां पे लूं x प्लस y प्लस w प्लस z देन दिस इज इक्वल टू कंप्लीट एंगल. यस इट इज बिकॉज ऑफ कंप्लीट एंगल. सो दिस एंगल इज एक कंप्लीट सर्कल हो गया then it form a complete degree angle. So that's why it is 360, right? Now look at the given data here. What is given? X plus y किसके equal है? W plus z. So W plus z की जगह पे if I put x plus y, then there is no problem by using the given data, right? X plus y will become 2x plus y. They take these two on that side, then it become x plus y is equal to 360 degree by 2 is equal to 180 degree. So that's what we need to prove. So if x plus y is equal to 180 degree, therefore we can say that hence AOB is a line. Sir, but x plus y is equal to 180 degree, to sir, ye to directly dikh raha hai linear pair se bhi. हाँ, डायरेक्टली दिख रहा है दैट इज अ लीनियर पेयर से. इट इज नॉट गिवन दैट AOB इज अ लाइन. सो यू कैन नॉट से दैट इज दैट एंगल्स आर लीनियर पेयर. एम आई एबल टू गिव द आंसर फॉर योर क्वेश्चन? अगर आप देखेंगे x प्लस y लीनियर पेयर नहीं ले सकते हम. लीनियर पेयर वी कैन टेक दैट इन दैट केस व्हेन इट इज गिवन दैट AOB इज अ लाइन. सो इट सीम्स टू बी अ लाइन बट वी डू नॉट नो दैट इट इज अ लाइन, राइट? ये गिवन नहीं है क्वेश्चन में कि AOB लाइन है. वो लाइन दिख रही है हमें लेकिन जब तक हमें उन्होंने बताया नहीं है तो हम अपनी मर्जी से नहीं ले सकते हैं. एम आई क्लियर टू यू? यस. ओके, लुक एट दिस क्वेश्चन नंबर 5. इन फिगर 6.17 POQ इज अ लाइन. इन दिस क्वेश्चन इट इज गिवन दैट POQ इज अ लाइन. सो वी कैन टेक इट एज 180 डिग्री, राइट? रे ओ आर इज परपेंडिकुलर टू लाइन PQ. OR ray is perpendicular, that means this angle is 90 and the sum of these two angles is also 90. OS is another ray lying between ray OP and OR. OS ek ray hai. Where is OS? OS is this. It is lying between OR and OP, right? So what we need to prove in this question is ROS is equal to half of QOS minus POS. Okay.
सो वी नीड टू फाइंड आर ओ एस, आर ओ एस हमें फाइंड करना है, आर ओ एस इज दिस एंगल इज आर ओ एस हियर, किसका रिलेशन बनाना है, क्यू ओ एस का, क्यू ओ एस इज दिस कंप्लीट एंगल राइट, एंड पी ओ एस इज दिस एंगल. नाउ लेट अस मेक द रिलेशन बिटवीन दिस टू दिस थ्री एंगल्स. सो नाउ प्रूफ, सो दिस थिंग वी नीड टू प्रूफ, वी नीड टू प्रूव आर ओ एस इज इक्वल टू दिस थिंग राइट. सो इन दिस वी कैन टेक दिस एज क्यू ओ एस, द एंगल क्यू ओ एस इज इक्वल टू द सम ऑफ क्यू ओ आर प्लस आर ओ एस. कैन आई राइट लाइक दिस, तो जो क्यू ओ एस एंगल है मैं उनको दो एंगल्स का सम लिख सकता हूं. सो क्यू ओ एस ये कंप्लीट डिग्री एंगल है, तो मैंने ये 90 और ये इन दोनों का सम लिखा है राइट. आई थिंक दिस थिंग इज क्लियर टू यू हाउ आई राइट दिस. लेट मी एक्सप्लेन दिस थिंग हियर. सो मैंने क्या किया है, सो दिस इज एंगल, इफ आई ड्रॉ इट सेपरेटली देन इट इज इजी टू अंडरस्टैंड फॉर यू. आई टेक लाइक दिस, सो बेसिकली दिस इज एंगल क्यू ओ एस, ये एंगल क्या था, ये एंगल था क्यू ओ एस राइट. क्यू ओ एस को मैंने क्या लिखा, क्यू ओ एस में एक लाइन है, यहाँ पे एक लाइन ऐसे जा रही है, दिस लाइन इज क्यू आर राइट. सो दिस लाइन इज क्यू ओ आर, तो ये एंगल प्लस ये एंगल को हम लोग क्यू ओ एस लिख सकते हैं. तो मैंने क्या किया, वट इज दिस एंगल, दिस एंगल इज क्यू ओ आर, एंड वट इज दिस एंगल, दिस एंगल इज आर ओ एस. सो आई राइट क्यू ओ एस एज क्यू ओ आर प्लस आर ओ एस. आई होप दिस थिंग इज क्लियर टू यू नाउ. नाउ ये देखिए, क्यू ओ एस हमें चाहिए, क्यू ओ आर हमें चाहिए क्या, क्यू ओ आर यहाँ पे लिखा हुआ है, ये हमें नहीं चाहिए हमारे गिवन डाटा में, जो हमें प्रूव करना है उसमें कहीं भी नहीं है. तो क्या मैं क्यू ओ आर को, क्यू ओ आर को मैं आर ओ पी लिख सकता हूं, कैन आई राइट दिस क्यू ओ आर एज आर ओ पी. वाई वाई आई राइट दिस थिंग, बिकॉज सो बिकॉज दे बोथ आर सेम. यस दे आर सेम. वाई दे आर सेम, बोथ ऑफ देम आर 90 डिग्री, यस बिकॉज ऑफ लीनियर पेयर. यस एब्सोल्युटली राइट, बोथ आर 90 डिग्री, क्योंकि उन्होंने ए पी ओ क्यू को स्ट्रेट लाइन दिया, अगर ये एंगल 90 गिवन है तो देन दैट एंगल इज ऑल्सो 90. एब्सोल्युटली राइट. नाउ इफ यू लुक एट दिस, लेट मी राइट दिस सेम थिंग एज इट इज, क्यू ओ एस इज इक्वल टू आर ओ पी को, आर ओ पी को मैं क्या लिख सकता हूं, आर ओ पी इज द सम ऑफ द टू एंगल्स. व्हाट आर दैट टू एंगल्स, आर ओ एस प्लस एंगल रोज प्लस एंगल पोज. Let me explain this thing to you here. If you look at the diagram, let me double these things. देखिए ये एंगल जो आर ओ एस, ये बड़े वाला एंगल, यहां से एंगल रोप इज इक्वल टू एंगल रोज प्लस पोज. वाई आर हाउ आई राइट दिस, तो ये देखो अब आर ओ पी ये एंगल रोप है, ये दो एंगल से बन रहा है, किससे, एक इस एंगल से और एक इस एंगल से. इस एंगल का नाम पोज है और इस एंगल का नाम रोज है, तो मैं इसको लिख सकता हूं, इट इज रोज प्लस पोज राइट, एंड दिस आर ओ एस एज इट इज हियर. नाउ इट्स डन, इट्स 90% क्वेश्चन इज डन. नाउ लुक एट दिस, रोज प्लस रोज टू रोज राइट, टेक दिस पी ओ एस ऑन दैट साइड, टेक दिस टू इन द डिनोमिनेटर, इट इज क्यू ओ एस माइनस पी ओ एस इज इक्वल टू एंगल रोज. सो आई कैन राइट लाइक दिस ऑल्सो, एंगल आर ओ एस इज इक्वल टू हाफ ऑफ एंगल क्यू ओ एस माइनस पी ओ एस. वट वी नीड टू प्रूव इन दिस क्वेश्चन, so this is the thing we need to prove in the question. If you look at the question here, angle rose is equal to qos minus pos half.
So at the end, what you need to write? Hence proved. So I hope this question is clear to you. Now let's move to the next question. Look at this question. See. Excuse me, sir. Yes. Sir, can you please explain it once again? Okay. So basically, what? Okay, Divyansu, is this question clear to you? Divyansu? Sir, Divyansu, Shweta, okay. Sivan Sharma? Yes, sir. Is this clear to you? Is this question? Sir, yes, but sir, thoda sa matlab. Okay. Vaishnavi, who asked this to repeat it again? Nothing. Vaishnavi, is it clear to you? Sir, little bit down. Okay, Maya Kasana. Sir. Ye question aapko samajh mein aaya? Yes, sir. Okay. Maya, you please explain this question. Could you please explain this thing? How we prove it? So first, हमने QOS को हमने divide कर दिया QOR and ROS में, and then हमने हम QOR नहीं लिख सके थे, इसलिए हमने ROP ले लिया ताकि वो लिख सके, and हमने ROP ले लिया ताकि वो, क्योंकि 90 degree है, 90 degree का. Yes, right. इस वाले को इसको एंगल बोलते हैं, एंगल. सर ये वाला नहीं, नीचे वाला. ये सर वो वाला. कौन से वाला? बहुत सारे लिखे हुए हैं यहाँ पे. यहाँ पर ये सर जो मैं ऐसे यहाँ पर ही है सब कुछ, ऐसे नहीं पता लगेगा. उसको बोलो कुछ, कहाँ किसके बाद लिखा हुआ है, ROS POS कुछ, कहाँ कुछ तो बोलो सर. One upon two QOS minus POS. अच्छा यहाँ पे equal to. ओके, इसको ऊपर करने के लिए बोल रहे हैं आप. Is equal to ROS. ओके, किसको समझ में आया है अच्छे से? धनसिता, यश कपूर, धनसिता, आपको समझ आया क्वेश्चन? एक्सप्लेन कर सकते हैं आप? यस और नो? I'm unable to explain it properly. Okay. Anyone is there who is explain it? No one is there. I will explain it. Again, I am here. Yes. Yes, sir. In this class, you are only so will explain it. No, you all, those who understand that, they can explain it, but they are not trying. If you are not trying to do the things, then how you learn? So let me explain it again. Basically, क्या किया इस क्वेश्चन में?
सबसे पहले क्यू ओ एस को क्यू ओ आर प्लस आर ओ एस लिखा है, वो लिख सकते हैं। देखिए क्यू ओ एस ये कंप्लीट एंगल है, क्यू ओ एस फिगर में ये सेपरेटली मैंने बनाया। इट इज द सम ऑफ द टू एंगल्स दिस एंड दिस, ये मैंने लिख लिया। इसके बाद क्यू ओ आर की प्लेस पे आर ओ पी लिख लिया, क्योंकि दोनों इक्वल है, क्यू ओ आर और आर ओ पी 90 डिग्री के इक्वल है, गिवन है क्वेश्चन में। इसके बाद आर ओ पी की जगह पे एंगल आर ओ पी की जगह पे मैंने लिख लिया है आर ओ एस प्लस पी ओ एस, आर ओ एस प्लस पी ओ एस ऐसा मैं लिख सकता हूं। आप देखेंगे अगर ऊपर तो आर ओ पी ये एंगल है कंप्लीट, ये ठीक है, और ये दो एंगल से बना है दिस एंड दिस, तो इट इज द सम ऑफ दिस टू एंगल्स। सो इस आर ओ पी की जगह पे मैंने लिख लिया आर ओ एस प्लस पी ओ एस, फिर कुछ नहीं किया, फिर इसके बाद चीजें खत्म हो गई थी क्वेश्चन में और कुछ माइंड नहीं लगाना था। फिर सिंपल कैलकुलेशंस की है हमने, शिफ्टिंग आर ओ एस प्लस आर ओ एस को मैंने लिख दिया टू आर ओ एस, क्यू ओ एस यहीं पे लिखा हुआ है, पी ओ एस इसके पास आ गया इधर लेफ्ट साइड में, तो इधर प्लस था इधर आके माइनस हो गया, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, इस टू को नीचे शिफ्ट कर दिया इधर, तो इधर टू इधर से शिफ्ट होगा इधर जाएगा तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा, और सारी चीजें एज इट इज लिखी हुई है, ये भी एज इट इज लिखा हुआ है और ये आर ओ एस भी एज इट इज लिखा हुआ है, और जो ये आया है दैट इज व्हाट वी नीड टू प्रूव, राइट। तो इन दिस क्वेश्चन द मेन इंपॉर्टेंट थिंग इज दिस थिंग, क्यू ओ एस को लिखा एक लाइन ये, सेकंड लाइन इज दिस एंड थर्ड लाइन इज दिस, थर्ड लाइन में ही क्वेश्चन खत्म हो गया था, राइट। आई होप इट्स क्लियर टू यू नाउ, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। लुक एट दिस क्वेश्चन नंबर सिक्स हियर, इट इज गिवन दैट एक्स वाई जेड इज 64, ओके, एक्स वाई इज प्रोड्यूस, एक्स वाई इज प्रोड्यूस टू पॉइंट पी, ड्रॉ अ फिगर फ्रॉम द गिवन इंफॉर्मेशन, ओके, सो लेट अस ड्रॉ अ फिगर फ्रॉम द गिवन इंफॉर्मेशन। एक्स वाई जेड है 64 डिग्री, तो 64 डिग्री अगर एंगल मुझे बनाना है सो ये बनाऊंगा मैं इस तरह से, इट इज अगर ऐसे बनाऊंगा तो ये 90 हो जाएगा, राइट। सो 90 से कम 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 तो 64 समथिंग लाइक दिस, राइट। सो दिस इज एंगल 64, दिस एंगल इज 64 डिग्री, राइट सर। यस सर, जैसे सर ये जो ये हम ड्रॉ कर रहे हैं तो सर ये अंदाजे से होना चाहिए, फिर जो प्रोटेक्टर होता है उसे रख के बिल्कुल। यस, यू हैव टू टेक द हेल्प ऑफ द प्रोटेक्टर एंड एग्जैक्टली यू हैव टू ड्रॉ, सो आई एम नॉट हैविंग द प्रोटेक्टर हियर एंड आई एम नॉट एबल टू पुट इट हियर ऑन माय स्क्रीन, सो मैं ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूं, दैट्स व्हाई आई एम नॉट टेकिंग इट एग्जैक्टली। प्रोटेक्टर होगा मेरे पास, देखता हूँ। ओके सर, you have to draw it with the help of protractor properly. sir, yes sir, hai protractor. yes, I have a protractor also. So we need to make angle 65 degree. So how you will draw this 65 degree? Let us draw it exactly. So let me rub this line. So with the help of the protractor, first of all, you have to draw a line like this, right? Then you have to put the protractor at this place, right? यहाँ पे protractor को put करेंगे. Then you have to make an angle 90 degree. Sorry, 64 degree. Then you have to draw a line from this point which is passing through this 65, right? So 65 से pass कर रही है. So like this you have to draw this angle 65 degree, right? So what is this angle? This angle is equal to 65 degree. Now let me put this protractor aside. Okay. So this angle is 65 degree, right? So this is exact 65 now. Draw a figure from the given information. So what is x, what is y, what is z? So y तो यहाँ पे होगा, वो समझ में आता है, जो बीच में होता है यहाँ पे at this place. अगर x, y, z यहाँ पे given है, if it is given that x, y, z is equal to 64 degree. So what does it mean? जो middle में होता है, it means angle this 64 angle is at that vertex. Y पे बनेगा angle. ठीक है? अब x किधर लेना है और y किधर लेना है? ये अभी हम लोगों को देखना है. XY is produced to point P.
सो इज दिस एक्स हियर और एक्स मे बी हियर ऑल्सो. सो एक्स वाई इज प्रोड्यूस टू पॉइंट पी. सो लेट मी टेक एक्स हियर ऑन दिस साइड. सो एक्स वाई को प्रोड्यूस किया है पॉइंट पी तक. सो लेट अस प्रोड्यूस दिस एक्स वाई टू पॉइंट पी. सो सपोज दिस एक्स वाई इज प्रोड्यूस टू पॉइंट पी लाइक दिस. एक्स वाई लाइन को मैंने प्रोड्यूस कर लिया. सो वी कैन टेक एक्स ऊपर भी ले सकते हैं और यहाँ पे भी ले सकते हैं. वी कैन टेक इट्स आवर चॉइस. इट इज नॉट मेंशन देयर. सो हमने यहाँ पे लेना है या एक्स यहाँ पे लेना है, कहीं पे भी आप ले सकते हैं. अगर आप यहाँ पे एक्स को लेंगे तो फिर आपको ये लाइन इस तरह से एक्सटेंड करनी होगी. यहाँ पे पी आपका नीचे आएगा, ठीक है. सो पी पॉइंट आएगा यहाँ पे. सो मैंने इसको एग्जैक्ट एक्सटेंड कर दिया है. सो दिस इज द फिगर, राइट. नाउ इट इज गिवन हियर, यहाँ पे आगे दे रखा है, इफ रे वाई क्यू बाइसेक्ट जेड वाई पी. एक रे वाई क्यू है, एक्स वाई जेड. सो दिस पॉइंट मैंने ये गलत मार्क कर दिया यहाँ पे. ये पॉइंट अगर एक्स यहाँ पे ले लिया या वाई यहाँ पे है तो यहाँ पे जेड होगा, राइट. अब देखिए ये कह रहा है जेड वाई पी. जेड वाई पी एंगल कहाँ पे है? दिस एंगल इज जेड वाई पी, राइट. इसको बाइसेक्ट कर दिया किसने? रे वाई क्यू ने. सो लेट मी ड्रॉ अ रे हियर. सो देयर इज अ रे, दिस इज रे एंड दिस रे इज वाई क्यू. ये वाई यहाँ पे था, इट इज वाई क्यू एंड इट बाइसेक्ट इट. इसने बाइसेक्ट किया. सपोज इफ दिस इज एंगल इज एक्स, so then this angle is also x, right. Now what we need to do in this question is find, we need to find x y q. so let me write it here. kya kya find karna hai? figure ban ke taiyar ho gayi hai. this is the figure x y q and this thing we need to find and reflex. reflex of q y p. q y p ka reflex kya aayega? 360 degree mein se अगर आप एंगल को माइनस कर देते हैं तो एंगल का रिफ्लेक्स आ जाता है. दिस थिंग वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन डिटेल, राइट. सो दिस टू थिंग्स वी हैव टू फाइंड हियर. यहां पे चीजें हमें फाइंड करनी है. एंड इट्स गिवन 64. ओके, आई हैव ड्रॉन 65 डिग्री बट इट इज गिवन 64. सो यहां पे 64 है, इट्स 64 डिग्री, राइट. तो 1 डिग्री थोड़ा नीचे ले लेंगे वहां से. मैंने 65 ड्रॉ किया है, राइट. सो इट 64. ओके, अप्रोक्सीमेटली आई रिटर्न एज 64 इज गिवन इन द क्वेश्चन. नाउ एक्स वाई क्यू कैसे फाइंड करें? एक्स वाई क्यू कहां पे है? एक्स वाई क्यू, एक्स वाई क्यू. सो दिस इज द एंगल एक्स वाई क्यू, दिस 64 प्लस एक्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नाउ वी नो दैट वट इज एक्स प्लस 64 इज इक्वल टू 180 degree. Why? Because of straight line. Because of straight line. Yes, it's 180 degree because of straight line. It's not a linear pair. Don't write linear pair. Linear pair is wrong. Pair का मतलब दो, लेकिन यहाँ पे एंगल आ गए हैं तीन, तो पेयर नहीं है ये, राइट. इट्स 180 बट इट्स नॉट लीनियर पेयर. आई होप दिस थिंग इज क्लियर टू यू. सो यू हैव टू मेंशन अ स्ट्रेट लाइन इन द रीजन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं. सो एक्स प्लस एक्स 64 इज 180. सो वी कैन से दैट 2x इज इक्वल टू 180 माइनस 64. और वी कैन से दैट x इज इक्वल टू 180 माइनस 64. इट्स कम्स आउट टू बी 6 8 7 1 1 6 बाय 2 इज इक्वल टू 2 5 2 8. So x, the value of x is 58 degree, right? X की value 58 degree आने से क्या फायदा होगा? देखिए x y q find करना है. अगर आप figure में देखेंगे x y q I can write x y q like this. It's equal to ये आ गया 58. This is 58. This is also 58, right? So what is x y q? It's 64 plus 58. क्योंकि इन दोनों का सम है. 64 plus 58, so it comes out to be 2, 6 plus 5, 11, 122 degree. I hope this thing is clear to you. What is QYP? QYP कितना है? QYP is equal to 58. तो ये क्या आएगा? 360 minus 58. It's 360 degree minus 58 degree is equal to 302 degree. So this is the answer in this case.
सो आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू. आई होप ऑल द क्वेश्चन फ्रॉम दिस एक्सरसाइज इज क्लियर टू यू. सो दैट्स ऑल अबाउट दिस एक्सरसाइज 6.1.